चैलेंज वीडियो मतलब करने के लिए कमेंट किया गया था, तो आपके कमेंट पे ही मैं ये वीडियो बना रही हूँ। एंड बाहर की आवाज़ों को प्लीज़ माइंड मत कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा वॉइस की मतलब प्रॉब्लम होती है, बाहर की आवाज़ें बहुत ज़्यादा आती हैं और तबीयत डाउन है। फिर भी मैं आप लोग के लिए चैलेंज एक्सेप्ट करके ये वीडियो बना रही हूँ और बोलने का हिम्मत भी नहीं कर रहा, फिर भी आप लोग के लिए ये वीडियो बना रही हूँ। तो जी हाँ, पहले ये मैंने ले लिया है और इसे सही कर लेते हैं, क्योंकि ये बहुत मोटा दिख रहा होगा आप लोग को। तो मुझे वैसे भी जल्दी छींक नहीं आती है, तो इससे क्या आएगी, इसलिए मैंने सोचा चलो अभी इसे थोड़ा सेप दे देते हैं, उसके बाद में करेंगे। और मैंने ये हैंकी ले लिया है, तो स्टार्ट करते हैं। आई नो ये आज मेरे लिए बहुत टफ है, क्योंकि मुझे ऑलरेडी मतलब ये चैलेंज करने का मन नहीं किया था, बट आप लोग के कमेंट की वजह से मैं ये चैलेंज वीडियो बना रही हूँ। जी हाँ गाइस, प्लीज़ मुझे सपोर्ट करो। मेरे चैनल पे नया हो तो मुझे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करो। तो और बेल बटन दबाना आप लोग शायद भूल जाते हो, इसलिए आप लोग को नोटिफिकेशन वगैरह नहीं मिलता है। और चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सो जैसे कि गाइस आप लोग देख सकते हो, मुझे मतलब इससे तो छींक नहीं आई, तो इसलिए मैं अब यहाँ पे सेंट का इस्तेमाल करूँगी। तो देखते हैं इससे आता या नहीं आता है। सो गाइस इससे भी नहीं आ रहा मुझे छींक। सो गाइस अब मैं जा रही हूँ बॉडी स्प्रे से करने, कि इससे मुझे आ जाए। सो गाइस देख सकते हो आप लोग कितना मुश्किल हुआ मुझे ये चैलेंज करने में, और मुझे सही से छींक भी नहीं आई है।
पर डाउन हो गया हालत, नाक में जैसे क्या लग रहा है। और मुझे मतलब ये चैलेंज आप लोग के ऊपर डिपेंड करता है मैं जीती हूँ या हारी हूँ। तो चलिए मिलते हैं हमारे नेक्स्ट